हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है डबल साइड बैंड सुप्रेस्ड कैरियर, जिसको हम डीएसबी भी बोलते हैं। डबल साइड बैंड सुप्रेस्ड कैरियर, ठीक है, जिसको हम डीएसबी बोलते हैं। इसके बारे में डिस्कस करेंगे आज हम। हमने देखा था कि जो हमारा एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव होती है, ठीक है ना, उसमें क्या होता है कि जो टोटल पावर होती है उसमें वो होती है आपकी टोटल पावर इन साइड बैंड प्लस टोटल पावर इन कैरियर सिग्नल, ठीक है। लेकिन अब अगर इसका हम फार्मूला एक बार देख पा रहे थे तो वो था हमारा पी सी इंटू वन प्लस एम स्क्वायर बाई टू, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमारा वन हो जाए तो एक तरह से हम देख रहे हैं कि जो ये वन प्लस यहाँ पे, तो जो टोटल पावर होगी फॉर अगर एम हमारा वन हो, ठीक है, तो टोटल पावर हो जाएगी आपकी, वो हो जाएगी आपकी पी सी इंटू वन प्लस वन बाई टू, 3/2 पी सी, ठीक है ना। मीन्स जो हमारा कैरियर पावर है उसकी भी 1.5 गुना पावर इसमें चाहिए होती है, ठीक है। जबकि हम एक चीज़ देख पा रहे थे उसके सिग्नल में कि जो हमारा मेन मैसेज सिग्नल होता है वो हमारा साइड बैंड में होता है, ठीक है। जो उसका हमने डायग्राम देखा था, स्पेक्ट्रल डायग्राम, कि जो इसका मेन मैसेज सिग्नल है, जो मेन इंफॉर्मेशन है वो साइड बैंड में है, वो इन साइड बैंड्स में होती है, ठीक है ना। और जो कैरियर सिग्नल होती है जस्ट एक कैरी करता है, लेकिन इसके लिए भी हमको पावर लगानी पड़ती है, जो कि अगर आप रेशो देखोगे तो वो टोटल होता है आपका 66.6% जो पावर होती है एएम की, वो सिर्फ और सिर्फ कैरियर सिग्नल के लिए यूज़ होती है, ठीक है। तो अगर हम ऐसा कुछ यूज़ करें कि उसमें हम कैरियर्स की जो पावर यूज़ कर रहे हैं कैरियर के लिए, अगर हम उसको बचा लेंगे तो ये बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ पावर हमारा सेव होगा, ठीक है। तो उसके लिए जो नई टेक्निक है मॉड्यूलेशन की, दैट इज़ डीएसबी, ठीक है, दैट इज़ डीएसबी एससी, ठीक है, डबल साइड बैंड सुप्रेस्ड कैरियर। इसमें क्या होता है कि इसमें सिर्फ दो साइड बैंड हम ट्रेवल कराते हैं, ना कि पूरा का पूरा मैसेज। इसमें क्या होता है कि हम सिर्फ और सिर्फ, अगर इसका स्पेक्ट्रल डायग्राम हम देखेंगे तो ये क्या होता है कि इसमें सिर्फ ये एक साइड बैंड और एक ये दूसरा साइड बैंड, ठीक है। मीन्स ये आपका हो जाएगा एफ सी प्लस एफ एम, ठीक है, और ये हो जाएगा एफ सी माइनस एफ एम। मीन्स इसमें कैरियर सिग्नल हमारे हमें हम नहीं होता है, इसमें कैरियर सिग्नल हम ट्रांसमिट नहीं करते हैं, या कैरियर सिग्नल इसमें नहीं होता है, तो ये ह्यूज अमाउंट ऑफ पावर सेव कर लेता है, ठीक है। ठीक है, अब ये हम बात करते हैं कि जो डी एस बी एस सी होती है उसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या होता है। वो होता है डी एस बी एस सी का जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है वो होता है इक्वल टू एम टी इंटू सी टी, ठीक है। मीन्स जो मैसेज सिग्नल है और जो कैरियर सिग्नल दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो जो हमारे पास एक्सप्रेशन आता है इट विल बी योर डी एस बी एस सी सिग्नल, ठीक है ना। ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है। और जहाँ पर एम टी अगर साइनसोइडल सिग्नल होता है तो उसको हम लिखेंगे ए एम कोस 2 पाई एफ एम टी। और हम जानते हैं कि जो हमारा कैरियर सिग्नल होता है वो होता है हमारा ए सी कोस 2 पाई एफ सी टी। तो वहाँ पर हम एम टी और सी टी की वैल्यू जब उसमें पुट करेंगे और सब कुछ मैथमेटिक्स अप्लाई करने के बाद जो हमारा मैथमेटिकल एक्सप्रेशन आएगा वो आएगा आपका एस डी एस बी एस सी विल बी इक्वल टू ए सी इंटू ए एम बाई टू कोस 2 पाई एफ सी प्लस एफ एम प्लस कोस 2 पाई एफ सी माइनस एफ एम। मीन्स इसमें क्या होता है कि ये होता है आपका अपर साइड बैंड और ये होता है लोअर साइड बैंड। मीन्स जो आपका एफएम होता है, जो आपका डीएसबी होता है, इसमें सिर्फ दो ही साइड बैंड होते हैं, ना कि इसमें कैरियर सिग्नल नहीं होता है। तो दैट वाज द आपका डीएसबी एससी, ठीक है। और उसमें खास बात क्या होती है कि जैसे आपका एएम वेव जो होती है उसमें जो टोटल बैंडविड्थ होती है सिग्नल की वो ट्वाइस ऑफ एफएम होती है। तो यहाँ पर डीएसबी के केस में भी, जो डीएसबी का केस में भी जो बैंडविड्थ होगी वो भी आपकी ट्वाइस ऑफ एफएम होगी। तो ये था हमारा डीएसबी एससी। और नेक्स्ट टॉपिक में हम क्लियर डिस्कस करेंगे एसएसबी के बारे में। थैंक यू।